गाइस, स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारे चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज जो हमारे पास फ़ोन है ये है Redmi 4A का। इसका मैं आपको बताऊंगा चार्जिंग जैक हम कैसे चेंज करते हैं। तो इसका पोर्ट हमारे पास ही रखा हुआ है। पोर्ट जो इसका होता है इसके नीचे से निकल आता है। मैं आपको बता देता हूँ। तो गाइस, इसका देखिए पोर्ट खुल जाता है। ये पोर्ट हमने इसका निकाल लिया है पहले से ही। तो ये हमने इसका जो बोर्ड है ये निकाल लिया हुआ है। इसी के ऊपर ही हम इसका जैक जो है लगाएंगे। तो ये आपको मैं नेक्स्ट बताता हूँ कि ये जैक हमने कैसे इस पर फिट करना है। तो ये इसका जैक है नया और ये पोर्ट है। तो इसको हमने सिंपल है इस पर रख करके और इसे सोल्ड करना है। ये भी बहुत केयरफुल से करना है क्योंकि अगर शॉर्ट हो गया तो फ़ोन डेड होने का खतरा रहता है। इसको हमने अच्छे से रिसोल्ड कर लेना है। फिर इसके बाद में इसके ट्रैक्स को भी हम चेक कर लेंगे एक बार। इसके ट्रैक्स को हम सही से लगा लें, शॉर्ट ना हो कोई भी ट्रैक। इसके ट्रैक भी सही हो गए हैं। तो इनके ट्रैक्स को हम आराम से रिसोल्ड कर देंगे। वैसे देखिए इसके ट्रैक्स को हमने रिसोल्ड कर लिया हुआ है अच्छे से। तो इसके हमने ट्रैक्स को लगा लिया है। देन इसको हम मीटर पर एक बार चेक कर लेंगे इसके पावर सप्लाई को। तो गाइस देखिए
अभी इसका चेक कर लिया है, सप्लाई इसकी मीटर पर आने लगी, यानी कि जैक अभी ठीक हो चुका है। तो इसको मैं आपको फ़ोन में भी फिट करके अभी चेक करवा देता हूँ। तो वैसे जैक की प्लेट हमने लगा दी है, इसका पत्ता वगैरह अच्छे से लगा दिया है। तो इसको एक बार हम लगाकर अभी चेक कर लेंगे। तो वैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी ये चार्जिंग का निशान आ गया है, इनके चार्जर अभी ये चलने लगा। यहाँ पर देखिए कोई निशान नहीं आ रहा, चार्ज लगाने पर इसी टाइम ये चार्जिंग हो रहा है। तो चार्जिंग अभी हमारी चल चुकी है। तो इस तरीके से हम मोबाइल का चार्जर की पिन लगा सकते हैं। और आपको कोई भी वीडियो के रिलेटेड जानकारी चाहिए हो या कोई भी आपको क्वेश्चन पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। पूरी वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।